गाइस अस्सलाम वालेकुम। अभी मैं जा रहा हूँ बरनसाल की साइड और मैं उतर रहा हूँ पगियाला से। तो आप लोग लोकेशन देख सकते होंगे, रास्ते किस तरीके का है, किस हिसाब का है। और आगे देख सकते होंगे आप नज़ारा, काफ़ी खूबसूरत दरिया। वाह, वाइब जो है काफ़ी अच्छी आ गई है। और अचानक से मैं आ गया तो उतना मज़ा नहीं आ रहा है। बाकी आप चेक कर सकते होंगे यहाँ की पहाड़ियाँ, प्योर वाइब है भाई।